अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है अजान और आप देख रहे हैं सी टेक फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। और इसके अलावा मेरा एक और न्यू चैनल है वीडियो विद अजान के नाम से। उसको लाजमी यूट्यूब पे जाके वीडियो विद अजान चैनल और फेसबुक पे जाके वीडियो विद अजान सर्च करके लाजमी विज़िट कीजिएगा और उसको सब्सक्राइब, फेसबुक पेज को फॉलो करना मत भूलिएगा। अच्छा, इस वक्त मैं जीडी सुजुकी मोटर्स गुजरांवाला पर मौजूद हूँ, जो कि निगार चौक पे मेन जीडी रोड पर मौजूद हैं। और पहले भी मैं इन सुजुकी की जो बाइक्स की वीडियोज़ हैं वो बनाता रहता हूँ और मुझे इसकी न्यूज़ भी काफ़ी देर पहले ही मिल गई थी कि बाइक आ रही है। और जब अवेलेबल हो भी गई थी तब भी यहाँ पे जो धरने वाले मामला थे वो चल रहे थे, इस वजह से मैं तब उसकी वीडियो अपलोड नहीं कर सका। और जैसा कि आपने मेरी लास्ट वीडियो देखी जो कि इसकी डिटेल्स के रिलेटेड थी, मतलब एक्चुअली मैंने इसकी क्वालिटी वगैरह आपको दिखाई थी और इसकी लुक वगैरह दिखाई थी। और आज की जो वीडियो है ये है मेरा जस्ट साउंड टेस्ट, जो कि सुजुकी GD 110S के 2022 मॉडल का साउंड टेस्ट है। मैं आपको दिखाऊंगा कि इसका जो साउंड है वो किस तरह का है, क्योंकि मेरा आज से पहले इसका कोई साउंड टेस्ट नहीं था मेरे चैनल के ऊपर और साउंड इसका सेम वैसा ही है जैसे प्रीवियस मॉडल का था। तो लेकिन मैं आपको चेकआउट करवा देता हूँ, आप इसका साउंड जो है चेक कर सकते हैं वीडियो में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले और कमेंट करूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और फेसबुक पेज पर न्यू हैं तो लाइक और फॉलो करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब भी मतलब करना मत भूलिएगा। और इसके अलावा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, अगर आप चाहते हैं इसके दूसरे कलर, इसका वॉकराउंड देखना या कोई वीडियो देखना, मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। तो चलें फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। ये तो फ्रेंड्स, ये इस वक्त आपके सामने मौजूद है सुजुकी GD 110S और इसकी की जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में दिखाई थी, आप देख सकते हैं ये है इसकी की। और इसका मीटर ऑन करते हैं और इस वक्त न्यूट्रल में है और इसको स्टार्ट करते हैं। यहाँ से इंजन ऑफ और यहाँ पे इंजन ऑन है। इस वक्त सिंपल बटन प्रेस करने से स्टार्ट हो जाती है। मैं आपको इसका साउंड टेस्ट करवाता हूँ। तो अभी मैं माइक करीब करूँगा सिलेंसर के साथ, उसको साउंड टेस्ट किया। जी तो फ्रेंड्स, देखा आपने इसका साउंड, तो काफ़ी नॉइसलेस बाइक है ये। इसका जो साउंड है वो बहुत अच्छा है और क्वालिटी वाला साउंड है। थोड़ा सा इसका है साउंड, मतलब ज़्यादा लाउड नहीं है और जितना भी है अच्छा क्वालिटी वाला है। तो है, यही थी आज की वीडियो। आई होप आपको आइडिया हो गया होगा कि इसके जो साउंड की क्वालिटी है वो किस तरह की है। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं हूँ आपका होस्ट अजान। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स। अल्लाह हाफिज़।